क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे बड़ा इंजन कौन सा है? इसमें इतनी ताकत होती है जो 1,10,000 हॉर्स पावर की शक्ति पैदा कर सकता है। ये इंजन इतना बड़ा होता है जो 1 घंटे में 13,000 लीटर डीजल पी जाता है। तो आखिर इतना बड़ा इंजन क्या काम आता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस इंजन का नाम है वार्टिसिला आर्टिफ्लेक्स 96C। ये इंजन 4 मंजिला इमारत जितना ऊंचा और इसकी लंबाई 90 फीट है। इस तरह के इंजन का इस्तेमाल बड़े बड़े कार्गो शिप और ऑयल शिप को चलाने के लिए किया जाता है। जहाज को 1 किलोमीटर चलाने पर ये इंजन 100 लीटर डीजल पी जाता है। वहीं ये देखिए, भारी भरकम लोहे की चीजों को तोड़ने वाली श्रेडर मशीन भी सभी चीजों को नहीं तोड़ पाती है। जब इसमें एक हैवी स्टील प्लेट डाली जाती है तो पूरा फोर्स लगाने के बाद भी ये मशीन बंद पड़ जाती है। और तो और जब इस मशीन में एक टीवी को डाला जाता है तो ये बहुत ही आसानी से उसके टुकड़े टुकड़े कर देती है।